पॅनॅसॉनिक एव्हिनिक्स कॉर्पोरेशन या जगातील इन फ्लाइट एंगेजमेंट अँड कनेक्टिव्हिटी म्हणजेच आय एफ ई सी सोल्युशन मधील आघाडीच्या कंपनीने भारतातील पुणे येथील नवीन सॉफ्टवेअर डिझाईन आणि विकास केंद्राचे उद्घाटन नागरी विमान वाहतूक आणि सहकार राज्यमंत्री मुरलीधर मोहोळ यांच्या हस्ते केले पॅनॅसॉनिक एव्हियोनिक्स कॉर्पोरेशनचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी केन सईन आणि पॅनासॉनिक लाईफ सोल्युशन्स इंडिया तसेच साऊथ एशियाचे अध्यक्ष त्याचप्रमाणे पॅनासॉनिक ॲव्हिओनिक्स इंडियाचे संचालक मनीष शर्मा यांनी उद्घाटन समारोहामध्ये त्यांचे स्वागत केले एकोणीसशे एकोणऐंशी मध्ये स्थापन करण्यात आलेली पॅनासॉनिक ॲव्हिओनिक्स सर्वसमावेशक अनुभव देते जे एअरलाइन्सना त्यांच्या प्रवाशांशी कनेक्ट करत इन फ्लाईट अनुभवामध्ये क्रांतिकारी बदल घडवून आणत आहेत आणि नवीन युगातील विमान प्रवासासाठी इनफ्लाईट एंगेजमेंट अँड कम्युनिकेशन सिस्टीमच्या मूल्याला नव्या उंचीवर घेऊन जात आहेत जगातील दोनशेहून अधिक आघाडीच्या एअरलाइन्सनी त्यांच्या एअरक्राफ्टमध्ये पॅनॅसॉनिक ॲव्हिओनिक्स इनफ्लाईट एंगेजमेंट सॅटेलाईट वायफाय कनेक्टिव्हिटी आणि डिजिटल सेवा इन्स्टॉल करण्याचे ठरवले आहे पॅनॅसॉनिक ॲव्हिओनिक्स कॉर्पोरेशनचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी केन सैन म्हणाले ॲनॅसॉनिक एव्हिओनिक्स विकसित करणाऱ्या प्रत्येक आय एफ ई सी सोल्युशनमध्ये नाविन्यपूर्ण भविष्य केंद्रित आणि प्रमाणित सॉफ्टवेअरला प्राधान्य देते तसेच डिजिटल चॅनलची निर्मिती करते जे आमच्या एअरलाईन ग्राहकांना अधिक कार्यक्षमपणे त्यांच्या प्रवाशांशी संलग्न होण्यास सक्षम करते सर्वाधिक कुशल इंजिनियर्स आणि झपाट्याने विकसित होत असलेल्या एव्हिएशन क्षेत्रासह भारत आमच्या व्यवसायाच्या भवितव्यासाठी गुंतवणूक करण्याकरता उत्तम लोकेशन आहे आणि आम्ही पुण्यातील आमच्या नवीन केंद्राच्या माध्यमातून सॉफ्टवेअर इनोव्हेशन आणि डिझाईन क्षमता वाढवण्यास उत्सुक आहोत असेही त्यांनी यावेळी सांगितले पॅनासॉनिक लाईफ सोल्युशन्स इंडिया आणि साऊथ एशियाचे अध्यक्ष आणि पॅनासॉनिक ॲव्हिओनिक्स इंडियाचे संचालक मनीष शर्मा म्हणाले भारत सॉफ्टवेअर टॅलेंट संदर्भात क्षमतांशी संलग्न आहे आज भारत संपूर्ण जगाला आय टी सपोर्ट आणि आय टी सेवा देत आहे आणि पॅनासॉनिकने जगभरातील इतर उपकंपन्यांना उच्च दर्जाच्या सेवा देण्यासाठी इनोव्हेशन केंद्रे आणि जागतिक क्षमता केंद्रे स्थापन करण्यामध्ये गुंतवणूक केली आहे पॅनासॉनिक ॲव्हिओनिक्सचे पुण्यातील केंद्र भारतातील आमच्या गुंतवणुकांच्या सिरीजमधील नवीन केंद्र आहे आणि आम्ही इन फ्लाईट एंगेजमेंट अँड एंग कम्युनिकेशनसाठी नाविन्यपूर्ण सोल्युशनसह विविध बाजारपेठा आणि एअरलाइन्सच्या गरजांची पूर्तता करण्यास उत्सुक आहोत असेही त्यांनी नमूद केले सर आपने बिल्कुल ठीक बात बोली और आज से करीब सत्तर पचहत्तर साल पहले जो हमारे फाउंडर थे लेजेंडरी के उन्होंने एक जरूरत समझी कि एक पर्पज ऑफ एग्जिस्टेंस किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का क्या होना चाहिए उसको डिफाइन कर दिया और उसको उन्होंने बेसिक बिजनेस फिलोसफी बोला कि हमारे बिजनेस के एग्जिस्टेंस की रीजन क्या होनी चाहिए और जो मैं की बेसिक बिजनेस फिलासफ़ी है वो इंग्लिश में मैं आपको बताऊँगा फिर हिंदी में थोड़ा सा ट्रांसलेट करूँगा मानी हम जो भी काम करेंगे उसको करने से टेक्नोलॉजी ऐसी होनी चाहिए कि लोगों की जिंदगी बेहतर हो टोटल सोसाइटी का प्रोग्रेस और डेवलपमेंट हो उनकी भागीदारी उसमें बने और लोगों की वेल्फिंग उनकी डे टू डे लाइफ और ज्यादा बेहतर हो ये हमारा पल्लोज एक्सिस्टेंस है और जहाँ तक इंडिया की बात आती है कि फंडामेंटल थॉट ऑफ इज दैट इंडिया शुड नॉट ओनली बी कंसीडर्ड एज अ मार्केट अपॉर्चुनिटी इसमें कोई डाउट नहीं, नहीं है कि जिस तरीके की अपॉर्चुनिटीज पोटेंशियल और डिमांड जो अब अनलॉक हो रही है लगा के ऊपर खड़ी हुई है डेफिनेटली इंडिया किसी भी मल्टी नेशनल कंपनी के लिए मार्केट अपॉर्चुनिटी है बट पर का ऐसा सोचना है दैट दैट इट शुड शुड नॉट ओनली बी वी सोच रहा है अपनी uh, <tell> that, that, that kind of जिम्मेदारी को निभाना चाहिए और uh, ये हमारे लिए आ, की जो कि ज़्यादातर की आ, जो इनिशिये है वो जापान में हुए इक्टॉनिक्स एक ऐसा यूनिक इनिशियेटिव है जो हेड हेडकोर्टर है यूएसए और ये जो सेंटर यहाँ पर बिल्ड हुआ है एक लाख छब्बीस लाख स्क्वायर फीट का ये शुरुआत किया हमने यहाँ से और आप आपको इस का टूर जरूर कीजिएगा और जैसा कि ऑनरेबल मिनिस्टर ने भी बताया ग्लोबली लगभग हर चार में से तीन एयरक्राफ्ट तो में सारे एंटरटेनमेंट सिस्टम के ऊपर एंटरटेन होते हैं खुशी पाते हैं जो लॉन्ग वॉल फ्लाइट्स होती है उसके अंदर अपने आप को इंगेज करते हैं और वाईफाई के जो तो सिस्टम्स हैं उससे वो लोग कनेक्टेड रहते हैं ग्राउंड से तो ये बड़ी जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी में पूरे एक अपना अदा तो करेगा आने वाले टाइम के अंदर ओवर uh, या प्रसंगी उपस्थित संबोधित करता ना मंत्री मुरलीधर मोहल मनाले देश के इस सबसे फाइबर शेयर में आपने जो ग्लोबल कैपेबिलिटी का सेंटर खोला है इसके लिए आपको मैं धन्यवाद देता हूँ इस सेंटर में 400 सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स का इंजीनियर्स काम करने वाले हैं आज मुझे लगता है कि 200 लोग आज से काम करने वाले हैं आगे जाके एक्सपन होने वाला है एक ऐसा शहर है जहां संस्कृति और तंत्र ज्ञान दोनों की पूजा होती है ये देश का एक ऐसा शहर है जहां अभिजात मनोरंजन के पर्याप्त साधन है इस शहर में इंप्लाइट मनोरंजन के बारे में तकनीकी तौर पर कुछ बन रहा है तो एक बड़ी खुशी की बात है हम सभी के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी ने देश के सामने विकसित भारत का अब पांच ट्रिलियन इकोनॉमी का लक्ष्य रखा है ये लक्ष्य हासिल करने के लिए हर क्षेत्र को अपना योगदान देना पड़ेगा मुझे खुशी है कि भारत में एविएशन सेक्टर का काफी का विस्तार हो रहा है अगले पांच सात साल में देश में नए एक हजार एयरक्राफ्ट आने वाले हैं। 2040 तक 2040 में तब तक एक हजार और एक देश में आने वाले हैं। एयरक्राफ्ट आने से देश में सपोर्ट सर्विसेज और हवाई क्षेत्र की आवश्यक बुनियादी सुविधा का सुविधाओं का भी विस्तार गतिमान होगा पिछले दस साल में हम देखते हैं तो ये जो हमारा एविएशन सेक्टर है इसमें बहुत बड़ी क्रांति हुई है पिछले दस साल में हमारे देश में पचहत्तर सेवेंटी से, फाइव नवीन हवाई अड्डे बन गए ये क्षेत्र तो उन्नति पर है और अभी भी काफी काफी का, संभावनाएं भी है दस साल पहले भारत के पास केवल 400 विमान थे एयरक्राफ्ट से और अब यह संख्या बढ़कर 713 तक बढ़ गई है पिछले 10 सालों में पिछले 10 सालों में भारत में हवाई जहाज यात्री यातायात लगभग 6 करोड़ से बढ़ गई है यानी कि 6 करोड़ लोग ज्यादा पिछले 10 साल में बढ़े जो अभी बांध से हवाई जहाज से प्रवास करने लगे हैं। एविएशन सेक्टर में तोल का महत्व भी बढ़ रहा है भारत के तोल का मार्केट छह से बढ़कर

सौ मार्गो पर सीप्लेन प्रस्तावित है इसके चलते पर्यटन क्षेत्र का विस्तार आप तेजी से भविष्य में हो सकता है आज का युग विज्ञान का युग है इस युग में मनोरंजन के अनेक साधन उपलब्ध है जिसका सदुपयोग करने करके व्यक्ति जीवन में आनंद का अनुभव कर सकते हैं यह साधन मानव जीवन के लिए महत्वपूर्ण है मोशी न्यूज नेटवर्क साथ मोहित शिंदे पुणे